बीते 4.5 महीनों से बारिश का इंतजार कर रहे किसानों और बागवानों के लिए मौसम राहत बनकर आया है। बारिश होने से खेत अब हरियाली से लहलहाने लगे हैं। बारिश के बाद अब किसानों ने अपने खेतों में गेहूं और जौ की बिजाई शुरू कर दी है और आने वाले समय में किसानों और बागवानों को फसल में अच्छी पैदावार होने की उम्मीद है। प्रदेश में खराब हुए मौसम के मिजाज से जहां भारी बर्फबारी ऊंचाई वाले क्षेत्रों के लोगों के लिए आफत बनकर आई है, वहीं बीते 4.5 महीनों से बारिश का इंतजार कर रहे किसानों और बागवानों के लिए ये मौसम राहत बनकर आया है। समय पर बारिश न होने से मंडी जिला के किसानों और बागवानों को अपनी फसल की चिंता सताने लगी थी। इस बार मक्की की फसल काटने के बाद से बारिश नहीं हुई थी, जिसके कारण गेहूँ की बिजाई में देरी हुई। लेकिन अब बारिश होने से उन किसानों और बागवानों को राहत हुई है जिन्होंने सूखे खेतों में ही अपनी फसल बीज दी थी और जो बिना बारिश के खराब होने की कगार पर आ गई थी। बारिश होने से खेत अब हरियाली से लहलहाने लगे हैं। बारिश के बाद अब किसानों ने अपने खेतों में गेहूं और जौ की बिजाई शुरू कर दी है। किसानों का कहना है कि बारिश होने से उन्हें राहत मिली है और आने वाले समय में किसानों और बागवानों को फसल की अच्छी पैदावार होने की उम्मीद है। एक लंबे समय के बाद बारिश होने से किसानों के साथ साथ आम लोगों को भी हर जगह फैली धूल मिट्टी और खुश्क ठंड से राहत मिली है। काफी समय से बारिश नहीं हो रही थी, जिससे कि किसान भाई और आम लोग काफी परेशान थे। काफी समय के बाद भारी बर्फबारी और बारिश होने के कारण जो है किसान भाई बहुत खुश हुए हैं, जिससे कि अपना सारा समय जो है अपनी खेतीबाड़ी के ऊपर लगा दिया है। किसानों के लिए एक अच्छा संकेत है और बिजाई भी ठीक तरीके से हो चुकी है, लेकिन थोड़ा देरी की वजह से और अच्छा बर्फबारी होने की वजह से किसानों के लिए काफी अच्छी राहत है। अपने बागवानों के लिए भी इसके लिए अच्छा सेटअप बना हुआ है और किसानों के हित में जो है कि ये जो बारिश हुई और बर्फबारी हुई ये बहुत अच्छी है। हालांकि बुधवार सुबह से ही जिला भर में मौसम खराब रहा और बादल छाए रहे व कुछ स्थानों पर हल्की बर्फबारी और बारिश भी रुक रुक कर जारी रही। ब्यूरो रिपोर्ट के चैनल।